اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم كل وليك الله حجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزاقا طوعا وتمتعه فيها طويلا يا صاحب الزمان أدركني يا مولدي يا سيدتي أغيثني أمدني بآوازِ بلند صلوات اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قرآن دی ابتدا تے بلند صلوات الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والموحدين سيد عظمة بلند صلوات اللهم صل على اشرف الانبياء والمرسلين أنيس الغريبين شفيع المذنبين رحمة للعالمين أبي القاسم محمد أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى بلند صلوات حاضرین و سامعین صدات المؤمنین شیعہ سنی سبان میں تمہارے سامنے اللہ دی پاک کتاب وچوں ایک آیت دی تلاوت شرف حاصل کیتا ہے رب رحمان قرآن مجید وچ اہل بیت دے متعلق ارشاد فرما رہی ہے قل لا اسالکم علیہ اجرا الا المودت فی القربا اے میرا محبوب 63 سال دی زندگی گزاری ہے جو تو تکلیف دین کیتی ہے اس دین پہنچاون دے بدلے اپنے اصحاب کو اپنی امت کو اہل بیت دی مودت پڑ تو تاریخ دیئے جڑا بھی نبی آئے ہر نبی دے سامنے اپنی اپنی امت آئی تو ہر امت نے سامنے درخواست پیش کی تھی حضور سرکار تسا دین پہنچائے تسا شریعت پہنچائیے دین اسلام پہنچائے لہذا اس دین اسلام نے بدلے اسد والوں اجرت دینا چاہتے ہیں تو ہر نبی کوئی جملہ ارشاد فرمایا کہ جس کا ذکر قرآن مجید چ وہ لفظ اج تک قرآن مجید موجود ہے ما اجر یا الا اللہ میں اجرت تواڈے کول نہیں لبنی میں تے اپنے اللہ کو تو تاریخ دی تواڈے نبی کول بھی امت آئی صبح دا ویلا آئی سویر دا ویلا آئی چاشنی دا ویلا آئی نبی یہ کون ہے مسجد وچ بیٹھے ہیں تو کچھ لوگ اکٹھے ہو کے مسجد نبوی دے دروازے تے آئے نبی یہ کون ہے لٹھا پے اپنے ہتھاں تے کچھ نہ کچھ چاہ کے آ جیڑی نگاہ نبوت قیامت تک دے حالات جان دی ہے وہ اے بھی جان دی ہے کون آ رہی ہے تے کیڑی شے لے کے آ بڑی مہربانی اللہ تو نبی جان دے تہن مگر بات پہنچاون واسطے سرور کونین پوچھیا کیویں آئے ایک بندہ اٹھیا اس کے اللہ دا نبی تسا فرمایا ہے بے اسلام وچ گفتگو کرن دے آداب ہیں ایک بندہ گل کرے تے باقی سنے نبی رحمت اگر تواڈا حکم ہوے تے انہاں سارے دی طرفوں میں کلا نمائندگی کر چھوڑا نبی فرمایا ہاں آکھ کے آکھنا چاہنا ہے آدھا اللہ دے نبی کلمہ پڑھن تو پہلے اسلام میں داخل ہون تو پہلے اسا چوریاں کر دیا سے اسا ڈکیٹیاں کر دیا سے اسا راہ جانا سے
राजनी करते अल्लाह दे नबी असा डकेटियां करते तू आया ते तू ही आके आख्या ओ अरब दे जाहिल लोगो ये लुट के खावना छोड़ दियो हाथ नाल कमा के खावना शुरू करो। तेरे आखे लग के असा चोरी छोड़ी, तेरे आखे लग के असा राहजनी छोड़ी, तेरे आखे लग के असा डकेटी छोड़ दीती। अल्लाह दा नबी असा शराब पीते से तू आयो ते तू ही आके आख्या दुनिया वालो ये शराब नजस है, इसका बनावन वाला ही नजस है, ये शराब छोड़ दियो शराबन तो उरा ना पिवावा तो मैं आमना दला दी। मेहरबानी भाई अल्लाह थोड़ा भला करे जिन्हें तईद की थी। तेरे आखे लग के असा डकेटी छोड़ी चोरी छोड़ी, तेरे आखे लग के असा शराब छोड़ी। अल्लाह दे नबी असा धीआ नू जिंदा दफन कर, असा धीआ नू जिंदा दफन कर देंदे आसे, असा धी नू जहमत समझेंदे आसे। तुए आके आख्या जमाने वालो याद रख लो धी मात प्यो वास्ते जहमत बन के नहीं बल्कि अल्लाह रहमत बना के। तेरे आखे लग के असा त्रीआ नू कतल करना छोड़ दिता। अल्लाह दा नबी तू गलियां च गुजरदा हूं असा कूड़ा किरकिर सटेंदे आसे, तू तबलीग ते टुरदा हूं असा पत्थर मरेंदे आसे। तो अपने जिस्म दी तकलीफ बर्दाश्त कर लिए साडा जहन्नम च जावना बर्दाश्त नहीं होगी। तबलीग दीन कीती है, दीन इस्लाम साडे तई पहुंचाई, शरीयत पहुंचाई है, तो इस दीन पहुंचावण दे बदले अज असा तेनू उजरत दे। एक बंदा उठे हो सकल नबी मेरे घर ही सारा तरका सारी जायदाद आए सोना है जेड़ा मैं लेके आया। दुआ उठे हो सकल नबी मेरे घर ही सारी जायदाद आए चांदी है जेड़ी मैं लेके आया। तारीख आ दिए कुछ लोग जौ दे दाने ले, सोना चांदी दिरहम दिनार जौ दे दाने। हो सके अल्लाह दा नबी मेरे घर होर तक कोई शह नहीं, अलबत्ता दीन दी रोशनी मेरे घर च पहुंची है, लिहाजा दीन दी उजरत देवन आया। मेरे घर च ये जौ दे दाने हैं जिन्हे लेके आया, तो लिहाजा ये तुस जौ दे दाने कबूल कर लो। जेरे लब हसने ने नाना मुस्करा पे मुस्करा के फरमाते हैं जाओ पागलो खाओ पियो इतना औखा दीन मैं जाओ दे दाड़िया वास्ते पचन। नबी भी यह जुमला फरमाया जेड़ा साबका में या किया मा अजरे या इल्ला अल्लाह, मैं उजरत तुहाडे कोल नहीं लमनी, मैं ते अपने अल्लाह को। ओ भाई तनखा स्टूडेंटा को नहीं लगेंदी हुकूमत को लगेंदी है, समझ आ रही है ना। तो नबी भी यो फरमाया मा अजरे या इल्ला अल्लाह, मैं उजरत तुहाडे को नहीं लगनी मैं अल्लाह को। साफ इनकार किया तो तरीका दिए नबी दे उम्मती रोवन लग पाए, तो कायनात रहमत कुल ने उम्मत रोवना बर्दाश्त न किया। अच्छा चलो मैं बड़ा कीमती जी लफ्ज आख देना सोनी जी सत्र आख देना बेदारो के मेरी सत्र सुनाए। जेड़ा मुहम्मद काफिर दे बच्चे दा ही रोवना पसंद नहीं कर सकता उम्मतियां दा रोवना किवें बर्दाश्त। नबी फरमाया रोवो नहीं मैं राबता करना अपने परवरदिगार का। असहाब सामने नबी फरमाया मेरे अल्लाह बड़े औखे औखे दीन ते आए, बड़ा औखा मैं कलमा पढ़ाए, मैं तबलीग की थी ना कूड़ा क्रिकर सटिया मैं सफर किया। तो वजह हे भाई इन्हें बुरा भला आख्या मैं सफर किया, इन्हें पत्थर मारे मैं बर्दाश्त किया, बड़ा औखा मैं कलमा पढ़ाए। अगर आज रोंदे हुए वापस तुर गए मेरा अल्लाह इन्हें घर नहीं जावना प्यो दादे दे दीन ते तुर जा। मेरा अल्लाह करता है रहमान का हुक्म होवे तो जड़ी शह लेके आए ने सोना चांदी दिरहम दिनार जो दे दाने उजरत च देवन आया ना रख लवा। अवाज कुदरत आई मेरा महबूब घर च लेके वो रखता है जिसके घर च कोई कमी हो। मेहरबानी भाई अल्लाह भला करे हाय दरी जेडे हाथ उठन इंशाल्लाह इमाम मेरे जाद रोजे नाल मसवन में मुसाफिर सैयद दी दुआ है लेके घर च वो रख दे जिसके घर च कोई कमी हो। अवाज कुदरत आई मेरा मैं ते तेरे घर च कमी रखी कोई नहीं, मेरा हबीब मैं ते तेरी निगाह नबूवत च इतनी ताकत रख छोड़ी है। दीवार आले पासे वेखे दीवार सोना बन जावे, जमीन आले पासे वेखे जमीन सोना बन जावे, पहाड़ आले पासे वेखे पहाड़ सोना बन जावे। मैं ते तेरी निगाह नबूवत च इतनी ताकत रख छोड़ी है तेनू जरूरत केड़ी है लमण दी। मेरा लग क्या करा रो रहे बार बार इसरार कर रहे कि उजरत च रख लो क्या करा। आवाज कुदरत आई ऐ मेरा महबूब दसदा मैं आ मंग तो बड़ी मेहरबानी जिन्हें समझ आई शाला बार वह थोड़े तो राजी होवे
मैं तालिब इल्म सैयद दी दुआ ही ने दस्ता मैं आ मांग तू मेरा ला क्या मंगा आवाज कुदरत आई मेरा हबीब नबी तू आखरी है तेरे बाद नबी मैं भेजना कोई नहीं तेरे ते मैं नबुवत खत्म कर दी और तेरी उम्मत क्यामत तक रावनी है तेरी उम्मत च शिया ही होवने बुले तेरी उम्मत च सुन्नी भी होवने तेरी उम्मत च तरावी पढ़ने वाले होवने तेरी उम्मत च मातम करने वाले होवने तेरी उम्मत च यारवीं ते बारहवीं वाले नु मनन वाले होवने तेरी उम्मत च अमीर भी होवने तेरी उम्मत च गरीब भी होवने तू ते मैं है वड्डे वड्डियां दीआं गल्लां होंदियां हमेशा वड्डियां ओ शाय मंगिए अमीर भी दे लवे मेहरबानी भाई मेहरबानी अमीर भी दे लवे गरीब भी दे लवे शिया भी दे लवे सुन्नी भी दे लवे मेरा अल्लाह क्या मंगा आवाज कुदरत आई मैं दसदा मांग तो परवरदिगार अल्लाह क्या मंगा आवाज कुदरत आई कुल समझ आंदी पई ने कुल तू कह दे कुल सीखा अमरे अल्लाह हुक्म दे रही है अपने महबूब मोहम्मद नू अल्लाह आख रही है कुल तू कह दे ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दता फिल कुरबा जेड़ा दीन पहुंचाए इसकी हुजरत वास्ते मैं कोई सवाल नहीं करदा इहो कुछ मंगदा मेरी अहले बैत नाल मवद्दत वाह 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 कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दता फिल कुरबा मवद्दत फिल कुरबा बड़े आसान जे लफ्ज च मैं मिसाल दलील देना ताकि ना बच्चे नु समझ आ जावे जेड़ी मोहब्बत आंदी है ओ लालच वास्ते आंदी है ओ मतलब वास्ते आंदी है मिसाल देना दो स्टूडेंट हन छेवीं सतवीं अठवीं कट्ठे पढ़े नावी ये चढ़े तो एक तालिबे स्टूडेंट क्लास फेलो नु आके मेहरबानी कर आज मोटरसाइकिल की जरूरत ए त दे चल हो सके जी वो तो पंचर होए पिया बात सुन रहे हो सारे हो सके अगर मैं पंचर आप लगा लवा तो हो सके पेट्रोल कोई नहीं हो सके पेट्रोल ही मैं पवा समझ आ रही है पंचर जाने पेट्रोल जाने खर्चा जाने तो मैं जो हो सके नहीं मैं मोटरसाइकिल नहीं देंदा हो सके अगर मोटरसाइकिल नहीं देंदा तो पिछला रिश्ता खत्म पिछली मोहब्बत क्लास फेलो वाला रिश्ता खत्म आज तो बात तेरा हो रहा भावे क्लास फेलो ये तेरा हो रहा तो मेरा हो रहा हो सके नहीं नहीं पिछला रिश्ता तो मोहब्बत खत्म न कर क्लास फेलो वाला रिश्ता खत्म न कर मोटरसाइकिल की केड़ी गल है चाबी यही थे ले जा तो एदा मतलब है भाई जेड़ी मोहब्बत होंदी है ओ लालच वास्ते होंदी है मतलब वास्ते होंदी है मकसद वास्ते होंदी है ओ होंदी है मोहब्बत मवद्दत कहनु सडे ने हर शिया सुनी जवान बुजुर्ग सचावे ते मैं सतरा का मवद्दत ओ सुनु सडे ने परले दे बुए ते वन के बह जाओ ओ भावे ठुड्डे ही मारे तू साखो और बुए ही कोई नहीं जिथे चढ़ा देसा मैं तेरी जबान कतल कर देसा अखा चखा पा के आदा जाहिल जमाने दिया भावे तू मेरी जबान कट भी दी फिर मेरे खून चो अली अली की आवाज रावे ताली नु मनन दा फायदा क्या मछली नु पानी नाल मोहब्बत नहीं मवद्दत लगाओ लगाओ मवद्दत आदन जिसको बगैर बंदा रह ना सके असानू अहले बैत नाल मवद्दत होनी चाहिए मोहब्बत नहीं होनी चाहिए मवद्दत का मतलब है जिस तू बगैर गुजारा ही कोई नहीं जिस तू बगैर चारा ही कोई नहीं जिस तू बगैर निपदी ना होवे उसनु मवद्दत सदे मछली नु पानी नाल मवद्दत पानी च बाहर कड़सो तड़फसी पानी ये छट दे सो जिंदा होवे सी खुश होवे सी चलन पावे सी अगर तू सब पानी च ना सड़सो बाहर रखी रखसो तो मरवे सी फिर तू सब उस नु छिले छिलके उसनु पका लिए पका के उसने तुसा खा लिए पेट च वैसी फिर भी पानी की तलब रखसी समझ आ रही है समझावण वास्ते लफ्ज आके फिर भी पानी की तलब रखसी इस वास्ते कि मछली नु पानी नाल मवद्दत तो दीन क्या है अल्लाह कुरान में क्या कहे
आओ फिर आयत पढ़ते हैं, कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुरबा। दीन दे बदले, दीन पहुंचावण दे बदले बदले अल्लाह उजरत मंगी है। आख्या अल्लाह कुरान मजीद च उजरत मंगी तुहाडे नबी, ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुरबा। कोई शय नहीं मंगदा दीन पहुंचावण दे बदले, नबुवत दे बदले, कलमे दे बदले। जेड़ा मैं कलमा पढ़ाया है, तुहानू दीन सिखाया है, मैं जेड़ी तबलीग कीती है, जेड़ी मैं जिंदगी गुजारी है, इस दे बदले कोई शय नहीं मंगदा अपनी अहले बैत दी मवद्दत। वाह भाई वाह, और मवद्दत है उजरत। मवद्दत क्या है? उजरत। चलो मैं एक और ऐसी मिसाल देना ताकि हर जवान बुजुर्ग के सीने ते नक्श हो जावे। मैं मुसाफिर सैयद बात जो मैं क्या आखिया यार, आज दी मजलिस में क्या पढ़ना चाहता हम बात तुहाडे सीने ते तुहाडे दिल ते नक्श करना चाहता। मैं 2000 रुपए दा सूट खरीदा, मैं दर्जी को लै गया, मैं कहा भाई सी दे, उस सी के दिता है, मैं सूट चा लिया, मैं कहा भाई पैसे को। समझ आ रही है? पढ़सा मजलसा पढ़सा हो गया तो देसा नहीं तो कोई पैसे कोई नहीं। ओ मायूस बैठा रही है तो मैं सूट चाहता वापस आ गया, उस बुलाए नहीं मैं, ठीक है जाकर शाह साहब लाए जाओ तेरी मर्जी। समझ आ रही है? सूट मैं 2000 का खरीदे, दर्जी को सिलाई करवाई है, सिलाई कर आके मैं सूट वापस जाके आ गया, तो उसनु मैं उसकी मजदूरी नहीं दिती। समझा है? जुमला समझा है? उसनु मैं उजरत नहीं दिती, तो उस सूट नाल मैं नमाज पढ़ी है, कबूल हो गए? बात ऐसी समझा के जावा आधे साल तक हर बंदे नु याद रहे। मैं 2 रकात नमाज पढ़िए, नमाज मेरी कबूल कोई नहीं। मस्जिद पढ़ा ता भी कबूल नहीं, इमाम बारगाह खड़ो के पढ़ा ता भी कबूल नहीं, मौला रजा दे रोजे ते बन के पढ़ा ता भी कबूल नहीं, मौला हुसैन दे रोजे ते बन के पढ़ा ता भी कबूल नहीं, नजफ मौला अली दे रोजे ते बन के खड़ो के पढ़ा ता भी कबूल नहीं। हद तक के काबा च लगा जावा, दीवार काबा दे नाल खड़ो के खिलाफ काबा नु पकड़ के नमाज पढ़ा, फिर भी कबूल नहीं। इसका मतलब है रस्ते बदलन नाल, जगह बदलन नाल अल्लाह दी शरीयत तब्दील नहीं है। जगह तब्दील करन नाल अल्लाह दी शरीयत तब्दील नहीं ना होवे। मैं 2 रकात नमाज पढ़िए, मजदूरी नहीं दिती, सूट दी उजरत नहीं दिती, सिलाई नहीं दिती, अल्लाह मेरी नमाज मेरे मुंह ते मार दिती है, निकल जा मेरे दरबार चो, तेरी नमाज मेनू कबूल ही कोई नहीं। और 14वीं सदी का मुसलमान, मैनू तेरे अकल दी समझ नहीं आंदी। आखिया अल्लाह है मवद्दत मंगी, नबिया ने सुल्तान है, तू नबी दी उजरत दे के, नबी दी उजरत ना दे के कलमा पढ़ के, मोहम्मद दी उजरत ना दे के नमाजा वादा पढ़ दे, जन्नत तैयार है, तेरे कोई फूफी ना घर है। मैं सूट दी उजरत नहीं दिती, अल्लाह मेरी नमाज कबूल नहीं की थी, तू नबी दी उजरत नहीं उपिया देना। मवद्दत फिल कुरबा, तू नबी दी उजरत नहीं उपिया देना, वादा नहीं मेरे वास्ते अल्लाह काफी है। समझ आ रही है? चलो मैं बात समझाई जावा। अल्लाह अला कुल शयन कदीर है, खुदा डायरेक्ट भी बात कर सकता है उम्मत नाल, दरमियान च मुहम्मद नु वसीला क्यों बनाया सी? वाह भाई वाह वाह, अल्लाह बोल सकदा है ना, जेड़ा कुरान आए खुदा दी कलाम है ना, जबरील ता पैगाम रसान आई, जबरील ता लायके हम नरी है, जबरील अपने कोलो ते नहीं ना कड़िया, अल्लाह आदरी है ते जबरील पहुंचा दरी है। अल्लाह डायरेक्ट भी आख सकदा है, नहीं दरमियान च मुहम्मद दा वसीला रखिया सा, ए मेरा हबीब कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुरबा, दरमियान च मुहम्मद दा वसीला बना के बात तुहाडे साडे तई पहुंचाइए। 14वीं सदी दा मुसलमान वखरे बह के सोच गौर फिक्र कर, जेड़ा अल्लाह अला कुल शयन कदीर हो के तेनू मुंह नहीं पिया लैंदा, तू मुहम्मद दा वसीला छोड़ के डायरेक्ट खुदा तक पहुंचना चाह। वसीला जरूरी, वसीला जरूरी। चलो मैं बात और भी कर देना, मकान दी छाते भी चढ़ना होवे, मकान दी छाते भी चढ़ना होवे तो वसीला जरूरी। सीढ़ी रख सो, 4 दीवारी ते चढ़ सो, ईटा नप के फिर मकान दी छाते चढ़ सो ना, जदन थोड़ी जी बुलंदी ते बगैर वसीले दे नहीं पहुंच सकता जन्नत की में। वैसे अल्लाह तक की में पहुंचे जब तक दरमियान चहले पैर का वसीला ना। चलो मैं कुरान की आयत पढ़ी है, मैं ना बच्चों नु जवानों नु आज बात समझा के जानना चाहता,
फिर आयत पढ़ना ताकि पूरी बात ही समझ आ जाए। अल्लाह कहे कुल्ला असालो कमले है अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुरबा। ये लफ्ज़े कुरबान वेखना है जो लफ्ज़े कुरबा क्या है आज की मजलिस में तुम्हारे दिल में नक्श करना चाहता। अरबी का एक लफ्ज़ है सगीर, सगीर का मतलब होता है छोटा, समझ आ रही है बच्चे? सगीर का मतलब होता है छोटा, छोटे बच्चे बात समझाना चाहता, जवाना तक पैगाम पहुंचाना चाहता। सगीर का मतलब होता है छोटा। अरबी का एक लफ्ज है असगर, क्या मतलब है? असगर का मतलब है सब तू छोटा, समझ आ गई? आयत समझाना चाहता जी मैं पढ़ी है वो आयत हर शिया सुनी दे दिल से नक्श करना चाहता। सगीर का मतलब छोटा, असगर का मतलब सब तू छोटा। अरबी का एक लफ्ज है कबीर, कबीर का मतलब है बड़ा। अरबी का एक लफ्ज है अकबर, अकबर का मतलब शियों सुनियो जवानों बुजुर्गों अकबर का मतलब है सब तू बड़ा। जिमे अजान अकामत ही पढ़ते हैं अल्लाह अकबर, इरा मतलब है अल्लाह सब तू, कोई नहीं सुन दे बेटे, अल्लाह सब तू बड़ा। आओ हूं मुअन्नस वाले पासे चलिए, इस बात की समझ आ गई सगीर का मतलब छोटा, असगर का मतलब सब तू छोटा, कबीर का मतलब बड़ा, अकबर का मतलब सब तू बड़ा। आओ हूं मुअन्नस वाले पासे चलिए, बात समझा के जाना चाहता। अरबी का एक लफ्ज है सुगरा, क्या लफ्ज है अरबी का? सुगरा, सुगरा का मतलब है सब तू छोटी। अरबी का एक लफ्ज है कोबरा, कोबरा का मतलब है सब तू बड़ी, समझ आई दे मैं क्या गुजारिश कर रहा हूँ? कुबरा का क्या मतलब है? सब तू बड़ी। आओ हूँ कुरान पढ़िए, अल्लाह कुरान च क्या आखे। चलो मैं बात होर मजात नाल समझा देना। अठ दा बुजुर्ग बैठे उन्हें बुजुर्गों चू एक की उम्र 120 साल, उस अरबी हवाले नाल क्या आखसा है अकबर 120 साल दा है, बाकी सारे तले कोई 110 साल दा है, कोई 100 साल दा है, कोई 90 दा है, कोई 80 दा है, कोई 70 दा है, ते जिहड़ा सब तू वड्डा है उस नूं अक्सा है अकबर। सुगरा बच्चियां बैठियां उन्हां बच्चियां चों सारे तू एक छोटी है उस नूं अक्सा है ए सुगरा है। मुअन्नस दे सीगे पढ़ रिहा सुगरा है, एक बच्ची सारियां बच्चियां तू वड्डी है, अरबी हवाले नाल उस नूं अक्सा है ए कुबरा है। कुबरा का मतलब क्या? सब तू बड़ी। आओ कुरान की आयत पढ़िए, अल्लाह कुरान क्या आखा है? अल्लाह आखा है कुल्ला असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुरबा। ये फिल कुरबा नु समझाए एक या लफ्ज है फिल कुरबा, सुगरा कुबरा असगर अकबर, मैं सारे लफ्ज सीखे पढ़ के तुम बात समझा दीती है, तुम्हारे दिल से नक्श कर दीती है। हाँ अगर कोई बंदा सुता बैठा है तो नहीं पता लगना जो शाके आ गया है। हूं मेरे पास लिखा है अल्लाह क्या आखा है? जेल कुरबा, जेल कुरबा सीगा क्या है? वाहिद मुअन्नस सीगा है। मिस्र जा ता तेरी मर्जी, यमन जा ता तेरी मर्जी, शाम जा ता तेरी मर्जी, मक्के जा ता तेरी मर्जी, मदीने जा ता तेरी मर्जी, कुम जा ता तेरी मर्जी, नजफ जा ता तेरी मर्जी, मुफ्ती कुल जा तेरी मर्जी, आलम कुल जा तेरी मर्जी, मुज्तहिद कुल जा तेरी मर्जी, दुनिया के जितने बड़े ओहदेदार कुल जा तेरी मर्जी, हद तक के इमाम काबा कुल जा तेरी मर्जी, उस कुल भी पूछ ले तेनू दसे सी कुरबा कुरबा वाहिद मुअन्नस दसी गए। अल्लाह कुरान समझा के आखा है आए मेरा हबीब तेरे रिश्तेदार एक ऐसी मजदूर है जेडी सब तू ज्यादा तेरे नाल गुरबत रख दी है। सारे असहाब नु ऐलान करके आख दे ए सारे तेरे उम्मती उस मजदूर नाल मुहब्बत कर दे ने, मुहम्मद तू ही राजी हो जा, मैं अल्लाह भी राजी। अल्लाह एक मजदूर की मवद्दत मंगी है, सुनियो समझ आ जाए तो इस तू होर आसान क्या होता है? आम मजदूर नहीं हसन हुसैन दी पाक मां